मेरे पास कार्टून वाली कैंडी है, मेरे पास भी कैंडी है, मेरे पास भी कैंडी है। अबे ओ ये कोई कैंडी नहीं है, कैंडी तो हमारे पास है। न्याम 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 न्याम। चल निकल जा यहाँ से। अरे अंकल जी मेरे लिए एक बढ़िया सी कैंडी बना दो ना, बदले में ये रख लो आप। अरे बेटा इसके बदले में मैं तेरे लिए जरूर कैंडी बनाऊंगा, तू बस मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना, ठीक है? अभी बनाता हूँ। अरे दोस्तों उस गरीब लड़के के पास कैंडी बनवाने के लिए पैसे नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, मैं उसके लिए फ्री में कैंडी बना दूंगा, लेकिन आप बस मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना। अरे ये ले बेटा तेरी कैंडी तैयार है, अब जल्दी से सबको वीडियो को लाइक सब्सक्राइब की बोल दे। अरे ओ घमंडी बच्चों ये देखो मेरे पास कैंडी, अब तो मुझे सब लाइक सब्सक्राइब करेंगे।